আমি আলোচনা করিব পিলামানে বিস্তৃত প্রণালীরে ভাগক্রিয়া এবং যে নূয় করে আমার চ্যানেলকে আসিছ পিলে সেই ছোটিয়া ইন্ট্রোডকশন মো বিষয়ে মু হচ্ছে পিলে ভীষ্ম রাঠি তুমি মানে দেখা আরম্ভ করে দিয়েছ জি টু এন ফিল এবং ফিলে কোণী ভিডিও যদি দেখা অসুবিধা হচ্ছে তুমি মানে আমার হোয়াটসঅ্যাপ নম্বরের হোয়াটসঅ্যাপ করব এবং ভিডিওরে মধ্যে কমেন্ট করে পার তবে পিলে আমি বিলম্ব না করে আরম্ভ করে দেব বিস্তৃত প্রণালীরে কিপর ভাগক্রিয়া করা যায়। প্রথমে গোটিয়ে ছোটিয়া উদাহরণ না পাপিলে তাপরে আমি বড় বড় উদাহরণ নাই কেমিতি বিস্তৃত প্রণালীরে ভাগক্রিয়া করা যায় তাহা জানিবা। প্রথমে আমি গোটিয়ে ছোটিয়া উদাহরণ নেবা। মনে কর প্রশ্ন অছি, এটি প্রশ্ন অছি এমিতি 12x² + 9x কু আমকু হরণ করিবাকু পড়িব 3x দ্বারা। পিলা মানে এই যে আমি পাউছু প্রশ্ন, এই প্রশ্ন আমি পূর্ব ভিডিওরে বি করি পারুথিলু, তার উত্তর আমি করি পারুথিলু পিলে। তো এটি আমি কোন করিবা, আমি এটি বিস্তৃত প্রণালীরে কেমিতি করা যায় তাহা জানিবা। তো প্রথমে আমি যে মেথডরে করেছিলাম পূর্ব ভিডিওরে সেইটা টিকে দেখিদেবা। আমি এমিতি করুছিলাম বলে 12x² + 9x বাই আমি লিখিছিলাম 3x লিখুছিলাম এবং এহাকু আমি অলগা অলগা করে লিখুছিলাম 12x² / 3x তারপরে আমি লিখুছিলাম 9x / 3x আমি এমিতি লিখুছিলাম। তারপরে এটি আমি কাটি দেউছিলাম, যে যেটা কটি যাচ্ছে সেইটা কাটি দেউছিলাম। এটি এক্স অছি গোটি এক্স এবং এটি গোটি এক্স কটিগলা, কারণ এটি দুইটি এক্স লা। তো এটি কোণ হব, তারপরে এক্স এক্স কটিলা পরে নম্বর বি কিছু কটি যাচ্ছে পিলে। তো 3 1 3 3 4 12 এইটা বি কটি যাব, রহব কোণ রহব 4x, কাইকি গোটি এক্স কটি যাই তো গোটি এক্স রয়েছে এটি 4x / 1। 1 কু তো ন লিখলে বি চলুছি, মু লিখু নাই আও। তাপরে প্লস চিহ্ন আছে, প্লস দেইদেলি। তাপরে এটি দেখো পিলে কোণ কোণ কটুছি, এইটা এইটা কটি যাব। তাপরে এটা দেখো পিলে 3 1 যা আউ 3 3 যা। তো এটি কোণ রইলা, খালি 3 রইলা এবং হর তো এটি 1 হেগলা। তো আমি যে উত্তর পাইলু পিলে 4x + 3 পাইলু এবং এহা আমি পূর্ব ভিডিওরে করি সারিছিল। তো বর্তমান আমি জানিবা যে বিস্তৃত প্রণালীরে কেমিতি আমি ভাগক্রিয়া করিবা। এবং এটি তুমি দেখি পারুছো বলে এটি গোটিয়ে পদ অছি, এটি যে ভাজক আমি দেখুছ এটাকে আমি ভাজক কৌছ না পিলে, এবং এইটা হচ্ছে ভাজ্য, বুঝিগলা। এবং যাহা উত্তর পাইলু এটি আমি এখন আমি ভাগফল বলে কহু, বুঝিগলা। তো এটি আমি যে ভাজক পাইলু পিলে এই ভাজকরে আমি গোটিয়ে পদ পাওছ। বর্তমান আমি বড় বড় হরণ করিবা পিলে, বড় বড় ভাগক্রিয়া করিবা, যেটিকি আমি গোটিয়ে পদরু অধিক পাইলে আমি কেমিতি করিপারিবা তাহা এটি জানিবা, বুঝিগলা। তো এইটা দেখো পিলে প্রথমে আমি জানিবা যে এইটাকে আমি কেমিতি বিস্তৃত প্রণালীরে কেমিতি করিপারিবা। দেখ এটি তো আমি যেমিতি লেখু পিলে হরণ কলা বেলে আমি যা শিখিছু ছোট বেলে আমি যা শিখিছু সেমিতি আমি করিবা 12x² + 9x এমিতি আমি লেখি পারিবা। এইটা তুমি দেখুছো এইটা হেলা ভাজক, বুঝিগলা পিলে, এইটাকে ভাজক আমি কৌছি এবং এইটা কোণ এইটা হেলা ভাজ্য, বুঝিগলা। এবং শেষরে যেটা আসে সেইটাকে আমি ভাগ শেষ বলে কহ এবং এটি যেটা আসব সেইটা হেলা ভাগফল, বুঝিগলা। তো বর্তমান আমি যদি এমিতি লেখিবা এবং এই প্রণালীরে বিস্তৃত প্রণালীরে যদি ভাগক্রিয়া করিবা আমি কেমিতি করিবা, কেউ কেউ প্রসেস দ্বারা করিবা, আম মনরে কোণ সব চিন্তা আসিব, আমি কোণ সব স্টেপ নেইকি এই প্রশ্নকে সমাধান করিবা তাহা আমি জানিবা। তো এটি দেখো পিলে আমি কোণ পাওছু 3x পাওছু, তুমি দেখি পারুথিব এটি আমি 3x পাওছু। এবং এই যে আমি পলিনোমিয়াল পাওছু পিলে ভাজ্যরে, ভাজ্যরে তুমি দেখো প্রথম যে পদ পাওছু সেইটা হেলা 12x². তো এটি প্রশ্ন আসুছে যে আমি 3x আমি এটি কেতে গুণিলে আমি 12x² পাইবা। 3x আমি যেমিতি পণিকিয়া পড়ু না পিলে, আমি যেমিতি গোটে উদাহরণ থাই পিলে এমতি মনে কর এমতি অছি, আমি কোণ করু পিলে 3 টেবুল পড়ু, 3 কেতে 12 আসিব, 3 4 যা 12 এমিতি করি হ, আমি এহা ছোট বেলে শিখিছু। তো সেইপরি পিলে যেতবেলে তুমি পলিনোমিয়াল র ভাগক্রিয়া করুছ এই প্রসেস বি আমাকু করিবাকু পড়িব, এই প্রসেসরে হি আমাকু করিবাকু পড়িব। তো আমি এটি কোণ ভাবিবা, তো 3x কোণ গুণিলে 12x² হব, বুঝিলা পিলে। প্রথম পদকু আমি দেখুছ ধ্যান দিয়া, এটি 3x কোণ গুণিলে 12x² হব। তো এইটা তুমি নিজে মনরু যদি জানিপারুছ তাহলে তুমি লিখি দেব বলে 3 ফার্স্ট সংখ্যাকু দেখিবা, 3 কোণ গুণিলে 12, 3 4 গুণিলে, বুঝিলা। মু সংখ্যা সংখ্যাকু ফার্স্ট করিদেলি, 3 কোণ গুণিলে 12x² খালি এটি তুমি এই যে আমি পাওছ পিলে ভেরিয়েবল বা চলরাশি যে পাওছ, চলরাশিকে টিকি ভুলে যাও পিলে 3 কোণ গুণিলে 12, 3 4 গুণিলে 12। তো সংখ্যার কাম সরিগলা। তারপরে আমি দেখিবা এই চলরাশি,
एक्सरे कोण गुणिले एक्स स्क्वायर, एक्सरे एक्स गुणिले एक्स स्क्वायर बुझेला। तो एबे आमे जानि गलु जे 3x रे 4x गुणिले 12x स्क्वायर बुझेला। जदि जानि पारु ना हो ताले कोन करिवो तमे 12x स्क्वायर जो पाउ छ फिले 12x स्क्वायर बाय 3x करि देबो, हरण करि देबो बुझेला। 12x स्क्वायर बाय 3x करि देबो तमे एठी पाइ जबो, हरण कला पर भी एठी पाइ जबो 4x पाइ जबो बुझेला। मुँह आगे तुमको कहूँ ये सब विषय में यहाँ सिंपल तुम्हें प्रश्न ये कर मन में जो थ्री एक्स आम कौन गुणिले ट्वेल्व एक्स स्क्वायर पाइबा, थ्री एक्स फोर एक्स गुणिले आम ट्वेल्व एक्स स्क्वायर पाइबा। तो थ्री एक्स इंटू फोर एक्स ये मुझे लिखी दे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर बुझेला। आम कौन करवा पे आम वियोग करूँ जमी आम जाचे हरण या तो प्रोसेस। तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आम जो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को वियोग करवा पे ये कौन हम पे ठीक गोटे कथा देख पे ये मुझे वियोग चिन्ह काटि दूसरी। जो आम वियोग करूँ पे वियोग कला बेले तुम्हें जान जे ये आम पद ये लिखीछ यही पदर चिन्ह बदली जाए बुझेगा पे यहाँ तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर अच्छे यहाँ ट्वेल्व एक्स स्क्वायर ये कौन हो पदर ये मुझे किसी भल कि लिखीदेवी बोले ये टी दे जो प्लस चिन्ह पाऊँ ना बोले प्लस ट्वेल्व स्क्वायर ये कौन हो पे वियोग कला बेले माइनस हो चिन्ह बदली जीव। तो ये तुम देख ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आउ माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर ये कटिज पे बुझेगा। ट्वेल्व एक्स स्क्वायर ट्वेल्व एक्स स्क्वायर बोले जीरो तापर कौन सब रहा पे तापर देख तुम ये देखी पार प्लस नाइन एक्स रहा तो जहाँ अच्छे लिखिदेव पे आम बुझेगा। पुणी भाविबा जे थ्री एक्स कौन गुणिले नाइन एक्स हेब बा प्लस नाइन एक्स किसी ना बोले तो प्लस ना पे यहाँ थ्री एक्स कौन गुणिले नाइन एक्स हेब प्रथम आम संख्या को देखा थ्री में कौन गुणिले नाइन पे थ्री में प्लस थ्री गुणिले थ्री थ्री जा नाइन हे तापर एक्स कौन गुणिले एक्स हेब एक्स वन ही गुणिले तो एक्स वन जा वन को तो न लिखले भी चलुच्छे तो आम थ्री एक्स थ्री गुणिले नाइन एक्स हेब थ्री एक्स थ्री गुणिले थ्री एक्स थ्री जा नाइन एक्स बुझेगा थ्री एक्स थ्री जा नाइन एक्स तो यहाँ नाइन एक्स होते जितेबले वियोग करवा पे एटा तो प्लस नाइन एक्स एटा कौन पे ये माइनस नाइन एक्स यार चिन्ह बदली जीव नाइन एक्स आउ माइनस नाइन एक्स तुम देखी चो ना पे नाइन एक्स रु आम जदि कौन करवा नाइन एक्स वियोग करवा तो देख ये ए नाइन एक्स रिन्ह कौन हो माइनस ए नाइन एक्स रिन्ह कौन अच्छे प्लस अच्छे ए दुईटा कटिजे और कौन हम पे जीरो हम तो ये कौन हो जीरो हो। तो एमती कर आम विस्तृत प्रणाली में भागक्रिया करवा यहाँ तो सिंपल एग्जांपल थी पे आम बड़ बड़ एग्जांपल जब करवा ना पे तुम बढ़िया हिसाब से बुझे बुझेगा। तो तुम देखिपार यही प्रोसेस आम करवा विस्तृत प्रणाली में भागक्रिया आ गोटे भल एग्जांपल नौ पे भल एग्जांपल नहीं कि आम देखा एवं कौन सब प्रोसेस रही ट्रिक रही कौ कौ मेथड आम मानिकी करवा से मोदी डिटेल्स जो कला बेले ही बुझे दौथी पे तो आम प्रश्न करी बेसिक भी जाणी ये तो मन कर प्रश्न अच्छी गोटे उदाहरण ना पे जहाँ आम बही रे पाऊ एक्स क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस सिक्स ये तुम देखिपार आम चारोटी पद पाऊ पे बुझेगा। यह आमको हरण करने को पड़ो मनेकर एक्स प्लस टू सांगे आमको हरण करने को पड़ो विस्तृत प्रणाली आमको करार अच्छे बुझेगा। तुम्हें केमी करवा तेज आम प्रथम कौन करवा घात गुड़ी बड़ सान क्रम सजाई दे नचे सान रु बड़ क्रम सजाई दे। तो ये तुम देखिपार अलरेडी घात गुड़िक बड़ सान क्रम अच्छी ये थ्री अच्छी पे ये टू अच्छी ये किसी ना पे वन अच्छी और ये जीरो अच्छी ये आम भाजक को भी देखा जिते बेले पे घात गुड़िक सजेक अच्छे ये किसी ना बोले वन अच्छी और ये जीरो अच्छे पे। तो प्रथम काम है आम घात गुड़ी से भाज्यर हो कि भाजकर हो तार घात गुड़ी को आम पे सजाई देवा केमी सजाई देवा बड़ू सान क्रम सजाई देवा नचे सान रु बड़ क्रम सजाइले चलो बुझेगा। तो ये आम कौन पसंद करवा आम बड़ू सान क्रम सजाई देवा तो प्रश्न अलरेडी सजाई देखी आमको किसी चिंता करार ना आमको तो डायरेक्ट करार अच्छे बुझेगा। तो केमी करवा आम प्रथम लिखीदे एमती एक्स प्लस टू भाज्य लिखा ये एक्स क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस सिक्स आम एम लिखिद बुझेगा। तो ठीक कर लिखिद सीधा बाड़ी दे दूसरी बुझेगा पे तापर आम एक्स प्लस टू रेबुल पढ़वा पे एक्स प्लस टू रे के आसब एक्स क्यूब बुझेगा पे एमती करूल पे हाँ एमती करूल आम कितु पे ये आम आउ गोटे अलग ट्रिक्रे करवा ये आम कौन करवा आम एक्स प्लस टू को आउ देखा ना पे आम क्या देखा ये भाजकर प्रथम पद को देखा एक्स को देखा एवं यही भाज्यर प्रथम पद को देखा बुझेगा।
এবং তারপরে আমি গুণন করিবা যে x রে কোন গুণন করলে আমি পাইবা x কিউব বুঝিলা আমি প্রথম পদকে দেখুছো পেলে x রে কোন গুণন করলে আমি x কিউব পাইবা অবভিয়াসলি x রে x স্কয়ার গুণন করলে হি x কিউব পাইবা বুঝিলা তো x রে কত গুণন করলে x কিউব পাইবা x স্কয়ার গুণন করলে x কিউব পাইবা তারপরে আমি কোন লিখিবা এটি যেহেতু আমি x স্কয়ার গুণন করলে x কিউব পাউছো এটি আমি x স্কয়ার কো লিখি দেবা বুঝিলা তো এই প্রথম পদকে ম্যাচ করিবাকু পড়িব বুঝিলা তাহলে প্রথম পদকে আমাকে ম্যাচ করি কি আমাকে এটি এই যে ভাগফল রে আমাকে লিখিবাকু পড়িব বুঝিলা তো x রে কোন গুণন করলে x কিউব হবো x রে x স্কয়ার গুণন করলে x কিউব হবো জানিগলু যে আমাকে কোটি নেবাকু পড়িব x স্কয়ার রে নেবাকু পড়িব এটি তারপরে আমি কোন করিবা পিলে তারপরে আমি গুণন করিবা কা সাঙ্গে গুণন করিবা x সাঙ্গে x স্কয়ার কো কি x প্লাস 2 সাঙ্গে x স্কয়ার কো একচুয়ালি এটি এক্স নু খালি এক্স তো নুহ না পেলে এটি এক্স প্লস টু অছে তুমি দেখিপারিথিবা এটি এক্স প্লস টু অছে তেণুকরি এক্স প্লস টু সাঙ্গে এক্স স্কোয়ারকু এবে বর্তমান গুণিবা বুঝিলা তো এক্স স্কোয়ার সাঙ্গে এক্স কু গুণিলে আমি পাইবা এক্স কিউব আউ এক্স স্কোয়ার সাঙ্গে প্লস টু কু গুণিলে আমি পাইবা প্লস টু এক্স স্কোয়ার বুঝিলা তাপরে আমি কোন করিবা বিয়োগ করিবা বিয়োগ যেতেবেলে কলম পিলে আমি যেতেবেলে আমি পলিনোমিয়ালর বিয়োগ কলম পিলে তুমি দেখিপারিথিবো যে দ্বিতীয় পদ থাকে না পিলে এটা তো প্রথম পদ হয়ে গেল এইটা দ্বিতীয় পদ পেলে এই দ্বিতীয় পদর চিহ্নগুলো বদলি যাবে পেলে প্লস থিলে মাইনস হয়ে যাব এটি যে প্লস লা পেলে এইটা বি মাইনস হয়ে গেল তো এবার তুমি জানি রখ যে টু এক্স স্কোয়ার চিহ্ন কোণ মাইনস এক্স কিউবর চিহ্ন কোণ মাইনস হয়ে গেল বুঝিলা পেলে এবং এটি তুমি দেখো এবার ক্যালকুলেসন যেতে পেলে আমি করিবা এইটা হচ্ছে প্লস এক্স কিউব এইটা কোণ পেলে এইটা হচ্ছে মাইনস এক্স কিউব প্লস এক্স কিউব আও মাইনস এক্স কিউব তো কটি যাব এবং এটা দেখো পেলে এটি তুমি যেতে পেলে দেখিব পেলে এইটা হচ্ছে এক্স স্কোয়ার এবং এইটা হচ্ছে টু এক্স স্কোয়ার সদৃশ পদ এই দুইটা হচ্ছে সদৃশ পদ এই দুইটা হচ্ছে সদৃশ পদ এবং এই দুইটা সদৃশ পদকে যেতে আমি করিবা পিলে উপরে আমি প্লস এক্স স্কোয়ার পাওছ তলে আমি পাওছ মাইনস টু এক্স স্কোয়ার তো এটি অলগা চিহ্ন দিলে বড় সংখ্যার চিহ্ন হব বড় সংখ্যার সান সংখ্যাকে ফেড়া যাব টু রু ওয়ান গেলে ওয়ান ওয়ান এক্স স্কোয়ার হয়ে যাব এটা এটা কেতে হয়ে যাব ওয়ান এক্স স্কোয়ার হয়ে যাব ওয়ান কু তো ন লিখিলে বি চলুছি তো মু কোন লিখি দেউছি খালি এক্স স্কোয়ার লিখি দেউছি এটি তাপরে কোন সব রহিগলা বেলে তাপরে তুমি দেখিপারিথিব এটি প্লস এক্স রহিলা তাপরে রহিলা প্লস সিক্স বুঝিলা এইগুলাকে আমি পাওছ প্লস এক্স আও প্লস সিক্স আমি পাওছ বুঝিলা তাপরে আমি কোণ করিবা তাপরে আমি পুনি যেও প্রসেস করিকি এইটা করিছিল বলে সেই প্রসেসরে পুনি করিবা আমি কোণ করিবা এহার প্রথম পদকু দেখিবা এহার প্রথম পদকু দেখিবা তারপরে আমি চিন্তা করিবা যে এক্স রে কোণ গুণিলে এইটা কোণ হইছিব মাইনাস এক্স স্কোয়ার হইছিব বুঝিলা পিলে এক্স রে এক্স গুণিলে তো এক্স স্কোয়ার হয়ে আর যদি মাইনাস এক্স গুণি দেবা মাইনাস এক্স স্কোয়ার হইছিব তো এই প্রথম পদকু আমাকে ম্যাচ করিবাকু পড়িব পিলে বুঝিলা তো আমি কোণ লিখিবা এটি এটি আমি লিখিদেবা মাইনাস এটি তুমি দেখিপারিথিব মাইনাস এক্স লিখিদেবা বুঝিলা তারপরে আমি কোণ করিবা এক্স প্লস টু সাঙ্গে ম্যাচ কলা বেলে প্রথম পদকু দেখিবা আর যেতবে আমি গুণন করিবা পিলে আমি এক্স প্লস টু কু দেখিবা বুঝিলা তো এক্স প্লস টু সাঙ্গে যেতবে আমি মাইনাস এক্স গুণিবা এটি কোণ লিখিবা পিলে আমি গুণন করিকি লিখিদেবা দেখো পেলে এটি কোণ হব মাইনাস এক্স ইন্টু এক্স এটা তো মাইনাস এক্স স্কোয়ার হয়ে যাব তারপরে মাইনাস এক্স ইন্টু প্লস টু মাইনাস ইন্টু প্লস মাইনাস পিলে এক্স ইন্টু টু টু এক্স এমিতি হয়ে যাব তারপরে আমি কোণ করিবা আমি বিয়োগ করিবা বিয়োগ কলা বেলে কোণ হুয়ে এই যে আমি দ্বিতীয় পদ পাওছ দ্বিতীয় পদর চিহ্ন বদলি যাব এটা মাইনাস লা প্লস হয়ে যাব এইটা মাইনাস লা কোণ হয়ে যাব প্লস হয়ে যাব বুঝিলা তারপরে আমি কোণ করিবা এটি দেখ পিলে মাইনাস এক্স স্কোয়ার প্লস এক্স স্কোয়ার কটি যাচ্ছে পিলে এইটা তো কটি যাব বুঝিলা এটি তুমি দেখ পিলে এইটা এবং এইটা সদৃশ পদ কারণ এমানকর চলরাশি এক্স অছি প্লস এক্স আউ টু এক্সর চিহ্ন কোণ পিলে এবার প্লস হয়ে গেল টু এক্সর চিহ্ন প্লস হয়ে গেল তো প্লস এক্স প্লস টু এক্স কোণ হয়ে যাব প্লস থ্রি এক্স হয়ে যাব তো প্লস কু ন লিখলে বি চলে পিলে বুঝিলা পিলে এইটা আমি কেউ মেথডে করুছু পিলে এটা কলম মেথডে বুঝিলা না পিলে কলম মেথডে এইটা আমি বিয়োগ করুছু পিলে যাহা স্তম্ভ প্রণালী বলে কুছ পিলে তুমি আমি শিখি আগর তাপরে আসিলা কোণ পিলে এইটা প্লস সিক্স বুঝিলা প্লস এক্স প্লস টু এক্স এই চিহ্ন এবার না পিলে টু এক্স এইটা প্লস হয়ে গেল প্লস এক্স প্লস টু এক্স কোণ হয়ে যাব প্লস থ্রি এক্স হয়ে যাব প্লস সিক্স বুঝিলা তারপরে আমি কোণ করিবা পিলে তারপরে আমি করিবা সেই সমান প্রসেস এক্স প্লস টু অছি ভাজক এক্স রে আমি কোণ গুণিলে
एक्स रे आम कौन गुणिले आम थ्री एक्स पाइबा थ्री एक्स पाइबा एक्स रे जब आम थ्री गुणीदे आम थ्री एक्स पाइबा तो प्लस थ्री कि माइनस थ्री बोले प्लस थ्री कि खाली थ्री बोले तो प्लस थ्री ना तो ये प्लस थ्री लिखीदेवी तापर आम गुणी एक्स प्लस टू सांगे प्लस थ्री को गुणवा गुणिले आम कौन पाइबा बोले ये लिखीद थ्री इंटु एक्स बोले थ्री एक्स होगा आउ थ्री इंटु टू फर्स्ट चिन्ह को देख कौन है चिन्ह प्लस इंटु प्लस प्लस थ्री टू जस्ट सिक्स होगा ये बुझेगा तापर आम देखा बोले ये चिन्ह सब बदली जब ए प्लस सिक्स थी यहाँ माइनस सिक्स हो प्लस थ्री एक्स माइनस थ्री एक्स हो बुझेगा तो ये प्लस थ्री एक्स माइनस थ्री एक्स कटिगला प्लस सिक्स आउ माइनस सिक्स भी कटिगला पे ये कौन रहा पे ये जीरो रहीगला तो यहीपरी भाव में पे आम विस्तृत प्रणाली में भागक्रिया करें बुझेगा आउ गोटे उदाहरण देखा बेले ये जदि किसी डाउट रही जाए बोले आउ गोटे उदाहरण जिते आम देखा बेले से बढ़िया हिसाब से बुझेब बोले आउ गोटे उदाहरण को आम जा मनकर प्रश्न अच्छे बोले माइनस एट एक्स क्यूब प्लस ट्वेल्व एक्स स्क्वेर माइनस सिक्स एक्स प्लस वन या प्रश्न अच्छी भाजक दे मनकर टू एक्स माइनस वन आमको ये भाग फल निर्णय करार अच्छे आम कमी निर्णय करवा देखा ये बुझीगला तो प्रथम आम यू एक्स माइनस वन भाजक लिखिदे हरण चिन्ह देदे एमती आम कौन करवा पे तुम एम सीधा बाड़ी भी दे पार तुम जमी चाहो सेमती पार बोले किसी असुविधा ना एमती भी कले हे बुझीगला पे तो टू एक्स माइनस वन ये अच्छी ये कौन लिखा ये आम लिखा माइनस एट एक्स क्यूब प्लस ट्वेल्व एक्स स्क्वेर माइनस सिक्स एक्स प्लस वन बुझीगला यहीटा हूँ प्रश्न एवं ये आमको हरण करने को पड़ा भागफल निर्णय करने को पड़ तुम्हें कौन करवा प्रथम ये आम देखा प्रथम पद को भाजकर प्रथम पद को देखा एवं भाज्यर प्रथम पद को देखा आउपर आम चिंता करवा टू एक्स कौन गुणन कले टू एक्स कौन गुणन कले आम पाइबा माइनस एट एक्स क्यूब यहीटा आम चिंता करवा नचे तुम्हें कौन करदेव एट एक्स क्यूब माइनस एट एक्स क्यूब पाच पे माइनस एट एक्स क्यूब कौन हरण करदेव टू एक्स को हरण करदेव ये भी सामान आंसर ये जहाँ पाइब पे ये भी आम से पाइबा देख पे करके देख तो मुझे आगर आगर मुझे कि टू एक्स कौन गुणन कले आम माइनस एट एक्स क्यूब पाइबा प्रथम नंबर को देख पे टू कौन गुणन कले माइनस एट पाइबा टू आम जदि माइनस फोर गुणन करवा माइनस एट पाइबा एक्स कौन गुणन कले एक्स क्यूब पाइबा एक्स आम एक्स स्क्वेयर गुणन कले एक्स क्यूब पाइबा तुम आंसर कौन आसा माइनस फोर एक्स स्क्वेयर आसा ये तुम देखिपार माइनस फोर एक्स स्क्वेयर आसा तो यही प्रोसेस द्वारा तुम माइनस फोर एक्स स्क्वेयर निर्णय कर पार नचे तुम्हें कौन करदेव यो आम भाजक आम जो प्रथम पद पाच एवं भाज्यर जो प्रथम पाच प्रथम पद पाच से दुईट को हरण करदेव तेबी भी तुम्हें कौन पाइव से माइनस फोर एक्स स्क्वेयर ही पाइज कौन पाइज माइनस फोर एक्स स्क्वेयर ही पाइज बुझेगा देख पे ये ये गोटे एक्स यार गोटे संगे कटिगला एक्स स्क्वेयर रहा टू के एट आस पे टू फोर एट माइनस थी माइनस लिखाला बुझेगा तो ये आम क्या द्वारा हरण करवा मैंने टू एक्स माइनस वन को आम कौ टेबुल ये टेबुल टू एक्स माइनस वन तो ये टेबुल पे जदि आम पूर्व हरण को चिंता करवा आम जो छोटो टाइम शिखी पे से समय आम हरण को देखा तो यहाँ तो टेबुल खेदा जो कौच आम तुम्हें ये खेदार केतरे आम ने सहीटा तो सब बड़ चैलेंज ना पे ये जमी एट थी एवं टू रे हरण करुच तुम्हें टू रेतरे नेब ये आम कमी चिंता करवा टू के बोली टू फोर रे जीव पे आम जानी टू फोर जैट तो सेमती टू एक्स माइनस वन रेतरे आम ने सहीटा यही प्रोसेस द्वारा तुम निर्णय कर तो टू एक्स आम के ना पे माइनस फोर एक्स स्क्वेयर में ना ये आम कौन लिखी ये कौन लिखी ये लिखी माइनस फोर एक्स स्क्वेयर माइनस फोर एक्स स्क्वेयर लिखी बुझीगला तो कमी माइनस फोर एक्स स्क्वेयर आसू तुम्हें यूर जापार तो टू एक्स माइनस वन जिते आम माइनस फोर एक्स स्क्वेयर गुणन करवा ये सब लिखिद कौन कौन सब आसू सब ये आम लिखिद बुझीगला तो तुम्हें देख पे माइनस फोर एक्स स्क्वेयर सांगे प्रथम टू एक्स को गुणवा कौन पाइबा आम माइनस इंटु प्लस माइनस पाइबा फोर टू जाट एक्स स्क्वेयर इंटु एक्स एक्स क्यूब सब बेले तो प्रथम पद मैच हे बोले सामान होान हो बोले तुम कौटी गड़बड़ कर बुझीगला आम कौन करवा माइनस फोर एक्स स्क्वेयर सहित माइनस वन को भी गुणन करवा
माइनस इंटु माइनस प्लस पिले और फोर एक्स स्क्वायर रे वन गुणिले फोर एक्स स्क्वायर ही हे बुझेगा तापर आम कौन करवा ये प्लस फोर एक्स स्क्वायर पाँच यार चिन्ह बदली जाए पे माइनस हो कारण आम वियोग करना पे वियोग करूँ जेहेतु तेणुक ये आम जो पॉलीनोमियल गुड़ाक पाच से ही प्रत्येक पदर चिन्ह गुड़िक पर तो एट एक्स क्यूब माइनस थी पे एट प्लस हो एवं जो प्लस हो तुम देखिपार माइनस एट एक्स क्यूब आउ प्लस एट एक्स क्यूब ये कटिजी बुझेगा ये देखा पे दुईटा सदृश पद पे तुम देखिपार ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आउ फोर एक्स स्क्वायर तो सदृश पद पे आम कौन कर पे आम जोग वियोग कर तो यहाँ प्लस ट्वेल्व पे यहाँ माइनस फोर अलग चिन्ह थे पे बड़ संख्यार चिन्ह हुए बड़ संख्यार सान संख्या को आम फेड़देव पे ट्वेल्व रू फोर गले पे एट होटा एट एक्स स्क्वायर हो जहाँ रहा पे सब कुछ ये लिखिदि तुम्हें जमी आम जो हरण करूँ गोटे गोटे कर आनुल ऊपर पे ये तुम सेमती करें पे सब कुछ नहीं आस पे जहाँ अच्छी तुम जहाँ पाच माइनस सिक्स एक्स पाच तापर प्लस वन पाच बुझेगा आम कौन करवा पे पुणी से ही प्रोसेस आम टू एक्स ये जो प्रथम पद पाच पे टू एक्स आम कौन गुणन कले आम कौन पाइबा एटीर प्रथम पद एट एक्स स्क्वायर पाइबा यहाँ चिंता करवा बुझेगा तो संख्या गुड़ी को देखिए पहले एट एट अच्छे टू टू में कौन गुणन कले फोर गुणन कले टू फोर जाए तापर आम चल राशि को देखा एक्स रे कौन गुणन कले एक्स स्क्वायर हे एक्स रे एक्स गुणन कले एक्स स्क्वायर हुए तो आम कौन पाइल ये फोर एक्स पाइल तो ये आम कौन लिखा फोर एक्स लिखा प्लस फोर एक्स नापिले किसी ना बोले प्लस फोर एक्स बुझेगा ये आम पाइल जेहतु प्लस फोर एक्स पाइल आम प्लस फोर एक्स सहित यू गुणन करवाक पड़ो कि ना पे टू एक्स माइनस वन सहित फोर एक्स को गुणन करवाक पड़ो नचे फोर एक्स सहित टू एक्स माइनस वन को गुणन करवाक पड़ा सामान ना पे तो ये आम कौन करवा फोर एक्स सहित टू एक्स को जो आम गुणन करवा कौन पाइबा फोर टू जाए एट एक्स एक्स जाए एक्स स्क्वायर तो एट एक्स स्क्वायर हो देख पे ये भी प्रथम पद सामान होपर देख पे प्लस इंटु माइनस माइनस आउ फोर वन जा फोर आई मीन फोर एक्स इंटु वन फोर एक्स ही हम बुझेगा फेर वियोग करवा माइनस रिन्ह ये बदली जाए पे प्लस हो एवं ये जो प्लस पाच पे यहाँ माइनस हो बुझीगलापर आम कौन करवा पे ये वियोग करदे यहीटा तो कटिज पे प्लस एट एक्स स्क्वायर आउ माइनस एट एक्स स्क्वायर यहाँ कटिज पे यहाँ कौन है पे ये तुम देख पे ये यार चिन्ह है माइनस यार चिन्ह है प्लस अलग चिन्ह थी बड़ संख्यार चिन्ह हुए पे बड़ संख्यार चिन्ह है ये माइनस आउ बड़ संख्यार सान संख्या को फेड़ दिव सिक्स रू फोर गले पे टू एक्स बुझीगला पे एक्स अच्छे एक्स लिखिदी तापर प्लस वन अच्छे पे बुझीगलापर कौन अच्छे प्लस वन अच्छे तापर आम कौन करवापर पुणी सेमती करवा पे टू एक्स ये आम कौन पाच टू एक्स पाच ये कौन पाच माइनस टू एक्स तो टू एक्स कौन गुणिले माइनस टू एक्स हेठी जदि आम माइनस वन गुणीदे पे माइनस टू एक्स हे तो ये मुझे कौन लिखी ये माइनस वन लिखी बुझेगा आम जाणीगलु कौन गुणन करवाक पड़ो तापर माइनस वन सहित ए टू एक्स माइनस वन को गुणन कर माइनस वन इंटु टू एक्स माइनस टू एक्स आउ माइनस वन इंटु माइनस वन प्लस वन पूरा बराबर हो गला पे देख यार चिन्ह गुड़िक बदली जाव प्लस थी माइनस हो माइनस थी प्लस हो माइनस टू एक्स प्लस टू एक्स कैनसल कटिज प्लस वन आउ माइनस वन भी कटिज एवं भाग शेष पे ये जीरो बुझीगला पे तो ये आम कौन पाइल पे भागफल ये तुम भाग पाल पाइल ये तुम भागफल पाइल माइनस फोर एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स माइनस वन बुझीगलापर आम देखा पे आउ गोटे उदाहरण ये प्रश्न अच्छी पे एक्स क्यूब माइनस फाइव एक्स प्लस टू हरण एक्स माइनस टू अच्छे ये आमको भागफल निर्णय करार अच्छे आम कमी निर्णय करवा देख पे प्रथम आम लिखिद एक्स माइनस टू हरण ये आम लिख एक्स क्यूब माइनस फाइव एक्स प्लस टू बुझेगापर आम कौन करवा ये आम देखा प्रथम पद को ये प्रथम पद एक्स अच्छी ये प्रथम पद कौन अच्छी एक्स क्यूब अच्छी तो ये आम चिंता करवा एक्स रे कौन गुणन कले आम पाइबा एक्स क्यूब बुझेगा तो ओब्वियसली ये बहुत सरल पे एक्स रे एक्स स्क्वायर गुणन कले ही एक्स क्यूब हम तो ये आम कौन लिखिदा भागफल एक्स स्क्वायर लिखिदे बुझेगा तो ये आम जाणीगलु एक्स माइनस टू सांगे यहाँ हूँ आम पणकिया खेदा पे एक्स माइनस टू रे आम कौन गुणन करवा एक्स स्क्वायर गुणन करवा एक्स माइनस टू रे एक्स माइनस टू रे आम कौन गुणन करवा एक्स स्क्वायर गुणन करवा तो ये गुणन करवा तो तुम जाच एक्स स्क्वायर सांगे एक्स गुणन हे एक्स स्क्वायर सांगे माइनस टू गुणन हो तो ये जितेबाला आम गुणन करवा आम कौन पाइबा देख पे ये आम पाइबा एक्स स्क्वायर इंटु एक्स एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर इंटु माइनस टू
माइनस टू एक्स स्क्वायर हो कौन करवाक पड़ा बोले आमको वियोग करवाक पड़ो वियोग कला बेले ये जो पॉलीनोमियल पाऊँ यार चिन्ह बदली जाए यहाँ प्लस हो जो प्लस अच्छे पे यहाँ माइनस हो प्लस एक्स क्यूब कैनसल हो एवं एठी देख पे तुम आउ गोटे जिन देख ये बढ़िया जिनस गोटे ये देख कि पिला कौन करेंगे यहाँ है माइनस फाइव एक्स यहाँ हूँ प्लस टू एक्स स्क्वायर पिला कौन करेंगे अलग चिन्ह बड़ संख्यार चिन्ह लिखिदे माइनस आउ फाइव रु टू को काटिदे थ्री एक्स स्क्वायर लिखिदेव ये एमती करेंगे बहुत गुड़ाए पे एमती करेंगे कितना एमती आम करें पे कारण ये कौन पे ये तुम देख पे एक्सर घात कौन अच्छे पे वन अच्छी एटी एक्सर घात कौन अच्छे पे टू अच्छी तो युड़ पे सदृश पद नुहत तेणु आम जोग वियोग ये किसी करें तो जोटी किसी करें सेमती कौन करवा सेमती मानने सेठे आम जहाँ अच्छे से ही लिखिदे एवं केमी लिखा बड़ घात को प्रथम लिखा तापर छोट घात को लिखा ये बड़ घात कौन पे एक्स स्क्वायर टू अच्छी तुम यही टर्म को यही पद को प्रथम लिखा तो प्लस टू एक्स स्क्वायर अच्छे तो टू एक्स स्क्वायर को प्रथम लिखी बुझीगला तापर आम कौन करवा पे कौन अच्छे माइनस फाइव एक्स अच्छी माइनस फाइव एक्स को लिखिदे बुझीगला टू एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स एवं आउ गोटे रहीगला पे प्लस टू को लिखिदेले तापर सेम प्रोसेस पे यार प्रथम पद को देख यार प्रथम पद को देख एक्स रे कौन गुणन कले आम पाइबा टू एक्स स्क्वायर एक्स रे जिते बिल आम पे ये कि नहीं पे वन अच्छे पे ये जदि आम जो पाऊ पे सहक एक्स रहक के वन तो वन सांगे कौन गुणन कले टू हम वन सांगे आम टू गुणन कले टू हो एवं तापर चल राशि को देख एक्स सांगे कौन गुणन कले एक्स स्क्वायर हम एक्स सांगे एक्स गुणन कले आम एक्स स्क्वायर पाइबा तो ये जो रहा पे आम भाग फल जो लिखा टू एक्स लिखा एवं टू एक्स रिन्ह किसी नहीं बोले प्लस प्लस टू एक्स बुझीगलापर आम कौन करवा ये देख एक्स माइनस टू सांगे प्लस टू एक्स को गुणन करवा तो प्लस टू एक्स इंटु एक्स टू एक्स स्क्वायर हो प्लस टू एक्स इंटु माइनस टू कौन हो माइनस फोर एक्स हो बुझीगलापर आम फेर वियोग कर पे ये माइनस कौन हो प्लस हो जो प्लस पाँच पे ये माइनस हो बुझीगला तो प्लस टू एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स स्क्वायर कौन हो पे प्लस टू एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स स्क्वायर ये कटिज पे बुझीगलापर ये देख पे माइनस फाइव एक्स पाँच ये प्लस फोर एक्स पे सदृश पद पे मैंने तो सदृश पद हेले आम कौन करवा पे अलग चिन्ह कि सामान चिन्ह देख अलग चिन्ह बड़ संख्यार चिन्ह है बड़ संख्यार सान संख्या को फेड़ फाइव रोर गले वन वन एक्स बा खाली एक्स लेख बुझीगला वन एक्स वन को न लिखले भी चले पे जाच तुम्हें तापर प्लस टू अच्छी प्लस टू मुझे लिखीदे ये बुझीगलापर सेम जिनस पे यार प्रथम पद को देख एक्स यार प्रथम पद को देख माइनस एक्स एक्स कौन गुणन कले आम माइनस एक्स पाइबा माइनस वन बहुत ही एक्स इंटू माइनस वन माइनस एक्स तो ये आम कौन लिखिद ये माइनस वन लिखिदे बुझीगलापर आम गुणन करवा माइनस वन इंटु एक्स माइनस वन इंटु माइनस टू प्लस टू बुझीगलापर आम कौन करवा यार चिन्ह गुड़ को बदल कहीं वियोग कर प्लस रोटा ये माइनस और माइनस रेटा ये जब प्लस बुझीगला माइनस एक्स प्लस एक्स कैनसल हो गला प्लस टू और माइनस टू भी कैनसल हो गला और भागफल आम कौन पाइल पे आम पाइल जीरो एट तो बुझीगला ये नुआ कौन शिखबार पे जिते बिल आम सदृश पद पाइबू ना पे से तुमको लिखा पड़ा पे सब पद को बुझीगला यहाँ थी यही एक्जामपल कनसेप्ट गोटे उदाहरण देखा पे मन कर प्रश्न अच्छे ये एक्स स्क्वायर प्लस इलेवेन एक्स प्लस ट्वेंटी वन अच्छी बुझीगला पे हरण अच्छी पे ये एक्स प्लस टू अच्छी यू आमको करवाक पड़ो तो एक्स प्लस टू हरण ये आम लिखा एक्स स्क्वायर प्लस इलेवेन एक्स प्लस ट्वेंटी वन एमती अच्छे तो ये आम देखा एक्स रे कौन गुणन कले एक्स स्क्वायर हम एक्स रे कौन गुणन कले एक्स स्क्वायर हम एक्स रे एक्स गुणन कले तो ये आम एक्स लिखिदे आम कौन करवा एक्स प्लस टू सांगे एक्स को गुणन करवा एक्स प्लस टू सांगे एक्स रे गुणन करवा बुझीगला तो एक्स इंटु एक्स कौन होटा एक्स इंटु एक्स हो एक्स स्क्वायर आउ एक्स इंटु प्लस टू हो प्लस टू एक्स होपर आम कौन करवा वियोग करवा तो यार चिन्ह परिवर्तन हो प्लस माइनस हो प्लस कौन हो माइनस हो तो प्लस एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर कैनसल होपर ये देख पे सदृश पद कि नुह पे देख पे हाँ सदृश पद तो सदृश पद हेल्ला हाँ करें देख पे यार चिन्ह प्लस यार चिन्ह माइनस अलग चिन्ह दिले बड़ संख्यार चिन्ह हम बड़ संख्या हूँ प्लस सरी बड़ संख्यार चिन्ह हूँ प्लस तो प्लस को आमको लिखने पड़ो कि न लिखले भी चलो पे लिखा ना इलेवेन टू टू आम काटिदे पे आम पाइबा ये नाइन नाइन एक्स प्लस कौन अच्छे पे ट्वेंटी वन अच्छे ट्वेंटी वन को आम लिखिदे बुझेगा फेर चिंता करवा एक्स रे
आमे कौन गुणन कले आमे 9x पाइबा x रे 9 गुणन कले बले तो एटी आमे कौन लिखिबा 9 लिखिबा 9 रो चिन्ह कौन 9 रो चिन्ह होला प्लस प्लस 9 लिखिबा सब बेले लिखिला बेले बेले चिन्ह सहित लिखिबा तापरे आमे गुणीबा पले x + 2 संगे 9 को गुणीबा तो 9 into x एटा हिजबो 9x एवं प्लस इनटु प्लस प्लस हिला 9 दुने 18 पले तापरे एहार चिन्ह गुडी को बदलि जिवो पले एटा माइनस हिजबो एटा भी माइनस हिजबो एवं एठी कोन हेबो देखो पले प्लस 9x माइनस 9x कैंसिल हिजबो एवं एठी देखो पले एटा सदृश पद नंबर गुडा को प्लस 21 एवं माइनस 18 अलगा चिन्ह पले बडो संख्या रो चिन्ह हला बडो संख्या रो सानो संख्या को फेरा जिवो पले 21 रो 18 गले पले एठी हिजबो 3 बुझेला ए प्लस को लेखले भी चलिबो न लेखले भी चलिबो तो एठी हमें कोन पाइलो पले एठी हमें भागशेष 3 पाइलो आमे 0 पाइलो नाही एठी तमान को मन रे आउ गोटे प्रश्न आसी पारे जे एटा भागशेष कि नो हो आमे केमिति जानि पारिबो पले एवं आमे भागशेष क्यों रूप रे आमे पाइबो पले कि बोली थिबो भागशेष तो एठी जो भागशेष आसीबो पले सर्वदा तमे गोटे कथा माने रखिबो जे एहार जो घात आमे पाउछु पले एहार घात रु छोटो ही हेउथिबो भागशेष सर्वदा ए जो भाजकर घात रु छोटो ही हेबो एवं जेते बेले छोटो हि जेबो पिले सेइटा होची भागशेष सेइटा होची भागशेष ओ आम आगो को करिबा नाही बुझेला एडी तमे देखो पिले ए 3 रो जो घात आमे पाउछु कोन पिले एडी ए 3 पाकरे जो घात पाउछु एठी गुटे x अछि एवं किछ नै बेले 0 अछि x टू दी पावर 0 अछि इमिति ए 0 घाती पॉलिनोमियल ना पिले एडा तो एटा देखो पहले भाजक कौन पहले भाजक घात केते अछि x + 2 माने x रो घात 1 अछि एठी एवं एहार घात केते हेला बोले 0 हेगला किछ नै बोले 0 x टू द पावर 0 अछि तो एठी हमें कोन जानिलो पहले ए जो भागशेष पाउछो पहले ए भागशेष रो जो हमें घात पाउछो पहले एहा भाजक रो घात ठारु छोटो एवं जेते पहले भागशेष पहले भाजक रो घात ठारु छोटो हे जिवो पहले सेते बेले सेठी हमें स्टॉप हे जिवो आगो को जाई परबा नै एवं सेइटा हि भागशेष हे जिवो पहले बुझी हेला परे आउ गोटे उदाहरण देखो पले एठी केमिति होची मनकर प्रश्न अछि x³ + 8 अछि हरण x - 2 अछि एमिति अछि हमें केमिति करबा x - 2 हरण x³ + 8 बुझी हेला तो हमें कोन करबा x रे प्रथम पद देखो पले x रे कोन गुणन कले हमें कोन पाइबा x³ कोन गुणन कले हमें x³ पाइबा एठी कोन हबो पले x रे x स्क्वायर गुणन कले तो एठी हमें कोन लिख देबा x स्क्वायर लिख देबा तापर कोन करबा x - 2 संगरे x स्क्वायर को पूरा गुणन करी एठी तोले लिखबा में बुझियला तो गुणन करबा पले देखो गुणन कले कोन होची x स्क्वायर * x x क्यूब x स्क्वायर * -2 - 2x स्क्वायर बुझियला तापर हमें वियोग करबा वियोग कले यार चिन्ह बदलि जिवो एटा प्लस हे जिवो एटा पी माइनस हे जिवो एवं ए दुटा तो कैंसिल हे जिवो प्लस x क्यूब - x क्यूब कैंसिल हे जिवो एवं एटा देखो पले एटा तो सदृश पद नहु एटा होची प्लस 8 एवं एटा होची प्लस 2x स्क्वायर तो ए गुड ए दुईटी जो पद आमे पाउछु एटा सदृश पद नहु जदि सदृश पद नहु बले तबे हमको समस्त को लेखिबा पडिबो समस्त पद को एठी लेखिबा पडिबो तो हमें जते बले समस्त पद को लेखि देबा बले एठी हमें कोन पाइबा एठी हमें पाइबा बडो घात को आगो लेखुची 2x स्क्वायर तापर एठी लेखुची प्लस 8 बुझियला तापर सेम पले x लेखिबा x रे हमें कोन गुणन कले हमें कोन पाइबा 2x स्क्वायर पाइबा 2x स्क्वायर पाइबा सेटा हमें चिंता करबा एठी तो एठी हमें कोन x रे हमें कोन गुणन करले 2x स्क्वायर x रे हमें जदी 2 गुणन करले 2x एवं आउ गोटे x लिख दिबो बोले 2x * x 2x स्क्वायर हे जिवो तो x रे हमें 2x गुणन करले हमें पाइ जबा 2x स्क्वायर तो 2x स्क्वायर ठी लिखबा पड़िबो प्लस 2x बुझी हला प्लस 2x तो तबरे गुणन करबा x - 2 संगे 2x को 2x * x 2x स्क्वायर 2x into minus 2 plus into minus eta minus hegala 2x into 2 eta hegala 4x bujhela tapare ei jo minus ame pauchu pile yara chinha pariwartan hejibo plus hejibo ebong ei jo plus pauchu pile eta hojibo minus bujheba plus 2x square o minus 2x square kon hejibo cancel hejibo clear tapare dekho pile eta eta bi sadrusha pada nu pile sadrusha pada jodi nu hante amaku likhi debaku padibo eti 4x au plus 8 clear ha तापर देखो पिले x अछि x रे कोन गुणन कले 4x हेबो x रे कोन गुणन कले 4x x रे 4 गुणन कले तो ए 4 को एठी लिखबा को पड़िबो प्लस 4 4 into x तापर गुणन कर पिले x - 2 संगे 4 को प्लस 4 को 4 into x 4x
plus 4 into minus 2 minus 8 bujhela tapare eta ku fer biyog koriba padibo ehara chinha badali jibo ehara chinha bi badali jibo to 4x plus 4x au minus 4x koti gala pile eti dekho pile plus 8 ebong plus 8 ehara chinha to plus he gala na pile plus 8 ebong plus 8 kon hejibo plus 16 hejibo eti bujhela eta hochi pile bhaga shesha ebong eta jo ame paulu eta hala bhaga phala pile clear emiti ame ahorana karibo pile eta ku kuha jai pile bistruta pranali re bhaga kriya pore ame janiba pila mane bhaga kriya re euclidean padathi kono bhaga kriya re euclidean padathi euclidean padathi एटा में जानिबा पुछेला पले देखिला बेलो को तो मन को ठीक डिफिकल्ट लागो थिबो पले ना यूक्लिडियन पद्धति किंतु पले बहुत इजी इटा बहुत सरल तमे आगरो पढी सारी छ जहा के पले एमिति यूक्लिडियन पद्धति कोन पले एटा होची गुटे सूत्र पले जेमिति हम भाज्य निर्णय करबा पई हम कोन करू भाज्य इक्वल टू कोन पले भाजक गुणन भागफल जोग भागशेष एमिति होई के नै पले ता हम आगरु पढी सारी छै तबी भाज्य हमको निर्णय करबा कहले हमको कोन करबा को पडिबो भाजक गुणन भागफल करबा को पडिबो प्लस भागशेष करि देबा बुझैला तबे जाई के हमको भाज्य मिलि जइबो बुझैला जेमिति हम जति पले पूर्व उदाहरण गुडी को देखिबा पले पूर्व उदाहरण देखा पले एटी कोन एटा जो तमे पाउ छ एटा होछि पले भाजक एटा होछि कोन भाजक एवं एटा जो तमे पाइलो पले एटा होची भागफल बुझेला एवं एटा हमें जो पाइलो एटा होची भागशेष ऑलरेडी तो लिखाई छिबले भागशेष बुझेला तो हमको भाज्य पाइबा कोइले x³ + 8 एटा होची भाज्य तो भाज्य पाइबा कहले हमको कोन करबा पड़िबो भाजक गुणन भागफल जोग भागशेष जते बेला मैं करि देबा सेते बेला हमको भाज्य मिलि जइबो एवं एटा होची यूक्लिडियन पद्धति तमको जति भाजक दिहाई छि भागफल दिहाई छि एवं भागशेष दिहाई छि एवं भाज्य निर्णय करबा पई कोहाई छि तमे इजी रे निर्णय करि परिबो कारण तमे पॉलिनोमियल रो गुणन एवं जोग तो जानि छ भाजक संगे भागफल को गुणन करि देबो जहा उत्तर आसीबो भागशेष रे जोग करि देबो तेबे जाई के तमको भाज्य मिली जीवा पिले तो देखिबा एठी मिलू छे कि नै हमें टेस्ट करी के देखिबा पिले भाजक गुणन भागफल करबा तो भाजक केति केति पिले x - 2 तो एठी मो लिखि छी x - 2 गुणन कोन पिले भागफल अछि भागफल एठी कोन पाइछो हमें x² + 2x + 4 x² + 2x + 4 एवं जहां उत्तर आसीबो पिले सेठी हमें भागशेष जोग करबा भागशेष 16 पिले 16 लागि देले पले तापर करबा पले एटा देखिबा कोन होची x रे प्रथमे गुणीबा x रे हमें गुणीबा x² + 2x + 4 को तापर हमें -2 रे गुणीबा x² + 2x + 4 को बुझेला एवं जहा उत्तर आसीबा तापर + 16 करि देबा पले एटी कोन होई जबा x * x² x³ तापर x * 2x 2x² x * 4 4x हे गेला पले बुझेला एटा प्लस पले तापर एटी देखो पले -2 * x² - 2x² - 2 * प्लस 2 एटा हि जबो माइनस व्हाइट पेन कर दो छले माइनस माइनस * प्लस माइनस 2 * 2x 4x तापर माइनस * प्लस माइनस 2 हो जा 8 तापर प्लस 16 पले तापर हमें कोन करबे पले हमें सदृश पद गुडी को एकाठी कर देबा कोन कटु छि पले रे जणो कोन कटु छि देखो कटु छि पले काटि दियो प्लस 2x स्क्वायर माइनस 2x स्क्वायर कटि जेबो पले प्लस 4x आउ माइनस 4x कटि जेबो पले कोन सब रहला पले एठी रहला x क्यूब एवं एटा देखो पले सदृश पद अलगा चिन्ह बडा संख्या रो चिन्ह हला बडा संख्या रो सानो संख्या को फेडा जेबो 16 रो 8 गले 8 पले x क्यूब प्लस 8 एटा भाज्य को पले एटा भाज्य हबा कथा देखो पले एठी कोन आइछि x क्यूब प्लस 8 भाज्य हे तो एठी रो तमे जानि गलो पले भाजक गुणन भागफल जोग भागशेष कले आमे कोन पाउ पले आमे भाज्य पाउ एवं आउ गुटे जिनिस एठी मने रखपले
আমি যেতবে হরণ করুছ বলে হরণ কলা পরে কোন হচ্ছে বলে আমি বিয়োগ করুছ বিয়োগ ফল কোন হচ্ছে বলে বিয়োগ ফলর ঘাত কমি কমি আসে বলে তুমি এটি দেখো এটি যেতবে আমি বিয়োগ কলে এইটা পাইলু বলে এটি কোন হেলা বলে এটি এই বিয়োগ ফলরে এর ঘাত 2 হয়ে গেল বলে এই পলিনোমিয়াল ঘাত 2 হয়ে গেল এবং যেতবে প্রশ্নরে ছিল এর ঘাত 3 ছিল বিয়োগ করি সারা পরে এটি কোন হয়ে গেল বলে গোটে স্টেপরে এর ঘাত কমি গেল 2 হয়ে গেল তারপরে এটি দেখো পেলে এটি 1 হয়ে গেল এবং তারপরে এটি দেখো পেলে এটি কোন হয়ে গেল 0 হয়ে গেল এটা 0 ঘাতি পলিনোমিয়াল তো আমি যেতবে বিয়োগ করি করি যা পেলে প্রত্যেক স্টেপরে কোন হয়ে পেলে পলিনোমিয়াল ঘাত কমি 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 আসে এবং এমিটি গোটে স্টেজ আসব পেলে যে স্টেজে কোণ হব এই ভাজকর ঘাত মানে এই পলিনোমিয়াল ঘাত ঠারু এই যে বিয়োগ ফলর ঘাত কমি যাব দেখ পেলে এটি এই ভাজকর ঘাত কেতে পেলে ওয়ান এই পলিনোমিয়াল ঘাত হচ্ছে ওয়ান কিন্তু এই পলিনোমিয়াল ঘাত জিরো তো এটি তুমি দেখিল যে ভাজকর ঘাত বড় আউ ভাগশেষর ঘাত সান এবং যেতবে সান হয়েযিব বলে সেইটা হি ভাগশেষ হয়েযিব বুঝিল পেলে এই স্টেপরে তুমি দেখিব বলে এই স্টেজরে এটি যে বিয়োগ ফল আমি কলু এর ঘাত হচ্ছে ওয়ান এবং এর ঘাত হচ্ছে ওয়ান বরাবর লে আউ গোটে স্টেপরে দেখল ঘাত কমিগল বলে তো যেতবে বি ভাজকর ঘাত ঠার আমি যদি বিয়োগ ফলকু দেখিবা কমি যাইছি তেবে সেইয়া বা সেই বিয়োগ ফল হি ভাগশেষ হয়েযিব বুঝিল পেলে এইটা গোটে ছোটিয়া কনসেপ্ট বলে মনে রাখি থাও তো এইটা লা পেলে কেমিতি আমি বিস্তৃত প্রণালীরে ভাগ ক্রিয়া করিবা পেলে এবং এটি বি যদি কিছু ডাউট রয়েছে বলে আমি যেতবে আমি অভ্যাস কার্যকু যা বা যা আমি অনুশীলনী বলে কুচু অনুশীলনী কু যা সেটি আমি বহু গুড়ে প্রশ্ন পাওছ বলে সেই প্রশ্নগুড়ি কলাবেলে বি আমি বহু গুড়ে কনসেপ্ট ক্লিয়ার হয়ে যা তুমি নেক্সট ভিডিও কু যাই অনুশীলনী 3E রে কেমিতি সব করা হয়েছি এই হরণ গুড়াক তাহা তুমি দেখিপার বলে বুঝি হলো।